गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग चैनल गाइस। तो कल हम गए थे बोकारो थर्मल का वाटरफॉल, जिस पे कि हमने पहले भी एक वीडियो बना रखा है। तो उस वीडियो में हमने ऊपर से ही दिखाया, पानी के अंदर हम नहीं घुसे थे। उस समय हमको बहुत डर लगा था। तो फिर गाइस हम कल गए, वहाँ जाके नहाए, बहुत मस्ती किए। उस पर हमने एक वीडियो भी बनाया है और वीडियो अभी अपलोड नहीं किया है, तो करेंगे, आप देखिएगा। तो गाइज़ आज हमारा बोकारो थर्मल का लास्ट डे है। तो गाइज़ हम ये सब चीज़ जैसे कि पहाड़, ये वादियाँ और ये झरने बहुत हम मिस करेंगे गाइज। कल जो हम वीडियो बनाए थे तो वो वीडियो हम आपको दिखाते हैं। चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। गाइस आप लोग भी आइएगा एक बार यहाँ पे जरूर, बड़ा ही मस्त जगह है, आके नहाइएगा यहाँ पे जरूर। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. भाई साहब डेंजर बहुत है, देखिएगा जो लोग वहाँ पे हैं। डेंजर बहुत है। वहाँ पे है।
ये देखो आजा आजा मुस्कान। तो गाइस अभी आप लेटते हैं, अच्छा लग रहा है गाइस, देख सकते हैं इस तरह लेट करके आप एंजॉय कर सकते हैं यहाँ पे। इस तरह लेट करिए, एंजॉय करिए पूरा एकदम मज़ा आते हैं यार। अरे गाइस इधर के नज़ारे देखिए और इधर लेटे रहिए पानी में, मज़ा आ रहा ना भाई। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड यार, यही तो चाहिए हमें। गाइस अभी तो हम फंस गए थे वहाँ पे, लेकिन हमें सभी भाई लोग ने मिलके वहाँ से निकाला। हाँ एंजॉय करो, एंजॉय 1 मिनट इंजॉय कर रहे हैं। ये भी एंजॉय करा, काफ़ी अच्छा था। देख सकते गाइस, हम भी गाइस वहीं भी जा रहे हैं गाइस। वो देख सकते हैं वहाँ पे मुस्कान है। कैसा लग रहा है? मजा आ रहा ना? ये सब लोकल लोग यहाँ रोज नहाने आते हैं। तो गाइस देख सकते हैं यार, काफ़ी अच्छे जगह है।
फाइनली गाइज हमने यहाँ पे स्नान कर लिया, नहा लिया, बड़ा ही मज़ा आया नहाने में। इतना मज़ा आ रहा था क्या क्या बताए गाइज, बाहर निकलने का मन नहीं करता, बट निकल गए। ज़्यादा नहाने से तबीयत ख़राब भी हो सकता है। पानी बहुत ठंडा था गाइज, और देखिए गाइज पानी कितना मस्त लग रहा है अभी देखने में। हमने इस पर एक वीडियो बनाया था, बट उस दिन नहाए नहीं तो सिर्फ बाहर से ही दिखाए थे। तो आज हम इसमें नहाए, अपना एक्सपीरियंस बताए, और हमारे साथ भैया आ रहे, भैया भी आए थे, तो उनसे पूछते कैसा लगा था भैया। काफ़ी अच्छा, काफ़ी खूबसूरत, काफ़ी मज़ा आया, इंजॉयबल, काफ़ी वीडियो कमी रहा, काफ़ी एकदम मज़ा आया, एकदम नहाने में काफ़ी अच्छा फुल हुआ। तो गाइज़ हम अपना वीडियो आज यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं गाइज़ आपको हम नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।